दोस्तों, आप अपने डेली लाइफ में आप कंप्यूटर बहुत बार यूज़ करते होंगे, तो उसमें ये आपके पास दो तरीके के कीबोर्ड हो सकते हैं, मैकेनिकल और नॉर्मल कीबोर्ड। तो आज के हम वीडियो में देखेंगे इन कीबोर्ड्स में क्या फ़र्क है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके टेक लर्नर में। मैं हूँ भावेश और आप देख रहे हैं टेक लर्नर। इसके साथ हम अपने टॉपिक के ऊपर ध्यान देते हैं। पहले तो हम अपने नॉर्मल कीबोर्ड की तरफ चलते हैं। आपको नॉर्मल कीबोर्ड में एक मेम्ब्रेन मिलता है। वो मेम्ब्रेन एक सिलिकॉन का बना रहता है। उसके ऊपर आपको टाइपिंग कीज मिलते हैं। उस सिलिकॉन के मेम्ब्रेन के नीचे एक मैकेनिकल सरफेस होता है। ये सिलिकॉन का मेम्ब्रेन आपको आपके बटन के मोबाइल में यूज़ करने को मिलता है, वो टीवी रिमोट में मिलता है, बहुत सी चीज़ों में आपके डेली लाइफ में वो बहुत बार यूज़ होता है। वो 3 लेयर्स जो कीबोर्ड रहता है वो भी 3 लेयर्स का होता है। पहली लेयर तो आपको मैंने बता दी सिलिकॉन की, फिर वो मैकेनिकल स्ट्रक्चर उसके ऊपर ड्रॉ होता है। उसके बाद नीचे मेन स्ट्रक्चर मतलब वो बोर्ड रहता है, मतलब वो पॉलिएस्टर का बना रहता है और उसके ऊपर से निकल के छोटे छोटे ऐसे शेप के कटे ऐसे कैसा होगा राइट एंगल में कट किए हुए रहते, स्टिक के रहते हैं। जब आप कोई भी की को प्रेस करते हैं तो वो पहले सिलिकॉन के इससे वो सर्किट पे जहाँ पे कीज का वो डायग्राम बना है उसके ऊपर पहले वो टच होता है, वो उसके बाद वो सर्किट के ऊपर टच होता है, उसके बाद वो एक्शन देता है। लेकिन इसका एक मेन प्रॉब्लम है कि आप कभी कभी ऐसे आपको लगता है फास्ट टाइपिंग कर रहे हो और फास्ट टाइपिंग में आपसे कभी कभी वर्ड मिस हो जाते हैं, मतलब मिस नहीं होते, आपको लगता है आपने टाइप किया लेकिन वो डिटेक्ट नहीं कर पाता कीबोर्ड, और वो स्लो और वो इतना भी पावरफुल नहीं रहता। ये आपको इतना कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं रहता। तो इसके बाद हम मैकेनिकल कीबोर्ड में चलते हैं। मैकेनिकल कीबोर्ड में आपको पर एक की में आपको एक बेस मिलता है, उसके ऊपर एक स्प्रिंग होता है, स्प्रिंग के ऊपर एक प्लास्टिक का स्ट्रक्चर रहता है। वो हर एक की में वैसा स्ट्रक्चर रहता है और आपको एकदम परफेक्ट रिस्पॉन्स मिलता है। जो वो स्प्रिंग है उसका भी आपको अलग अलग से ऑप्शन मिलता है, मतलब आपको हार्ड चाहिए तो आप हार्ड ले सकते हो, हार्ड टाइप का कीबोर्ड ले सकते हो, उसमें रहता है। सॉफ्ट चाहिए नहीं तो मीडियम चाहिए, मतलब आपको टाइपिंग कैसे चाहिए। और इसमें आपको फास्ट टाइपिंग आप इजीली कर सकते हो। और गेमिंग के लिए ये कीबोर्ड तो सबसे अच्छा है, क्योंकि गेमिंग में ही इस कीबोर्ड का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। आपने बहुत बार देखा होगा टॉप 5 कीबोर्ड्स, बेस्ट कीबोर्ड्स इन द वर्ल्ड, इस सारे वीडियोस में आपने बहुत बार देखा होगा कि ये उसमें एक ना एक तो मैकेनिकल कीबोर्ड होता ही है। मतलब हमें हर बार मैकेनिकल कीबोर्ड ही आता है, क्योंकि वही एक अकेला कीबोर्ड है जिसमें आपको एकदम फास्ट रिस्पांस मिलता है और एकदम अच्छे से रिस्पांस मिलता है। इसके बाद हम जो नॉर्मल कीबोर्ड की टेक्नोलॉजी है उससे ही हम लोग वो पोर्टेबल कीबोर्ड्स जो स्लिम रहते हैं, मतलब जैसे रोल भी कर सकते हैं, वो सारे हम लोग कीबोर्ड बनाते हैं जो जिसमें बैटरी वगैरह अटैच रहता है। हमारे पास मैकेनिकल कीबोर्ड में भी आपको बहुत से टाइप मिल जाते हैं। कभी कभी तो आपको ऐसे अलग अलग कीज मिलते हैं, उसमें बहुत से कीज के वेरिएशंस होते हैं। आपको कीज भी ज़्यादा मिल जाते हैं और आप अपने हिसाब से जितने कीज चाहिए, मतलब वो कस्टम मेड भी हो सकता है। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको पसंद आ गई है तो इस साइड वाले बटन पे क्लिक कीजिए। तो जय हिंद, जय भारत।